તેમજ વલસાડ ખાતે શિવસેના કાર્યાલય ખાતે પ્રમુખ એસ આર પાટીલના હસ્તે ધ્વજવંદન કરવામાં આવ્યું આ અવસરે આઝાદસિંહ લાંબા દક્ષિણ ગુજરાત પ્રભારી જીદ્રુ પાલજી અને શિવસેના હોદ્દેદારોની ઉપસ્થિતિમાં શ્રીમતી રાગીણીબેન સોની ડોલીબેન જોજીબેન તન્નુબેન અર્ચનાબેન કુસુમબેન અને રેખાબેન દ્વારા હાજર રહ્યા હતા મેરા નામ સતીશ પાટીલ હૈ મે ગુજરાત પ્રદેશ શિવસેના કા પ્રમુખ હું ઓર આજ અમારે ગુજરાત કે અંદર દક્ષિણ ગુજરાત के ऑफिस में अठहत्तरवें स्वतंत्र दिवस की उजवनी करने का मेरे हाथ से झंडा लगाया गया है इस उपलक्ष में हमारे सैनिक कार्यकर्ताओं ने बहुत मेहनत की है और ये झंडे का मान सम्मान हमें दिया है हमारे दक्षिण गुजरात प्रमुख है जगरूप भाई सोनो ने दादा हमारे और माने जी सब लोग हैं महिला कार्यकर्ता है और इनका सब मेहनत की वजह से हम लोगों ने झंडे का सम्मान करके कार्यक्रम आयोजित किया ये झंडे तोरण के दरमियान आप देश की जनता को क्या संदेश देना चाहते हैं सर इसके स्वतंत्र दिवस के अवसर पर मैं जनता को यह संदेश देना चाहता हूँ कि सबको आपस में मिल के भाईचारा रख के प्रेम भाव से रहना चाहिए एक दूसरे को मदद रूप होना चाहिए किसी की कमियाँ ढूंढने के बजाय उसमें सुधार कैसे लाए जनहित में कार्य करना चाहिए ऐसे मेरी धारणा है और हमारे पार्टी प्रेसिडेंट से लेकर सारे लोगों का यही ध्यय है कि आपस में प्रेम भाव से रहे और हमारे जो मुख्य नेता है महाराष्ट्र राज्य के मुख्यमंत्री श्री एकनाथ जी शिंदे साहब इनका यही आदेश है और वो रात में तीन तीन बजे दो दो बजे तक काम करते हैं और वही कार्य हम भी करना चाहते हैं और हमारी पूरी टीम भी करेगी और प्रत्येक देशवासियों को भी इस तरीके का काम करके अपने देश का उज्जवल भविष्य के, के लिए एकता बनाए रखने के लिए करना चाहिए